हाँ दोस्तों और साथियों, ये दवा निफ्तालिकम है। इस दवा की खासियत ये है कि कुत्ते वाली खांसी आती हो, जिसे काली खांसी कहा जाता है, तो ये दवा निफ्तालिकम बहुत ज़बरदस्त काम करती है। खांसी के लंबे दौरे पड़ते हों, मरीज़ का सांस खांसी के सबब न निकलता हो, दौरे के दौरान चेहरे रंग हो जाते हों, पसीना आता हो, मोटा लेसदार बलगम खारिज होता हो, तो ये दवा निफ्तालिकम बहुत ज़बरदस्त काम करती है।